दोस्तों क्या आपके ईयरफोन के अंदर भी एक साइड से लो साउंड आ रहा है, तो सिर्फ आपको एक सेटिंग करना है जिससे आपका लो साउंड का जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकता है। कौन सा सेटिंग वो वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले अगर आप ये वीडियो वही ईयरफोन से देख रहे हैं जिसके अंदर लो साउंड कर रहे थे, नीचे हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब मैं होदा शेख, आप देख रहे हमारे चैनल एक्सप्लेनिंग बंदा। सेटिंग ऑन करने से पहले दोस्तों आपको एक चीज बता दो, अगर आप पबजी खेलते हैं तो उसके अंदर आपको साउंड के अंदर प्रॉब्लम आ सकता है। क्या प्रॉब्लम आएगा वो दोस्तों सॉल्यूशन के बाद में आपको बता दूंगा। पहले हम सॉल्यूशन की ओर बढ़ते हैं, तो पहले आपको फोन का सेटिंग जो है उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको मोर सेटिंग के अंदर जाना है। मोर सेटिंग के बाद आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाना है। वहां पर दोस्तों आपको मोनो ऑडियो का जो है वो ऑप्शन देखने मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर आपको यहाँ पर मोनो ऑडियो का ऑप्शन नहीं मिलता तो आप दोस्तों ऑडियो वाले सेक्शन के अंदर ढूंढ सकते हैं, साउंड वाले सेक्शन के अंदर ढूंढ सकते हैं। मतलब आपके सेटिंग के अंदर आपको मोनो ऑडियो ढूंढना होगा, आपको कहीं ना कहीं 100% मिल जाएगा। फिर भी अगर आपको नहीं मिलता आप नीचे कमेंट करके जरूर से बताएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। तो अब दोस्तों जो है मोनो ऑडियो आपको मिल चुका है। वहां पर दोस्तों जो आपका मोनो ऑडियो ऑफ होगा तो वहां पर आपको मोनो ऑडियो को जो है वो ऑन कर देना है, यानी कि दोस्तों उसको एनेबल कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ये मोनो ऑडियो का एनेबल करते हैं तो आप महसूस कर सकते हैं कि जो आपकी ईयरफोन के अंदर जो एक साइड से लो साउंड आ रहा था वो अब दोनों साइड से एकदम कंप्लीट साउंड करने लगेगा। तो अगर दोस्तों आपका भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो नीचे कमेंट करके चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। अब ये दोस्तों जो मोनो ऑडियो का सेटिंग है उसको ऑन करने से आपको कौन सी प्रॉब्लम होगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पहली प्रॉब्लम ये बता दूं कि जब भी अगर आप मोनो ऑडियो को ऑन करते हैं तो आप दोस्तों अगर दोनों ईयरफोन को साथ में लगाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जो आवाज़ है वो यहाँ बीच से आ रही है, मतलब यहाँ पर बीच के अंदर आपको लगेगा कि यहाँ से कुछ आवाज़ आ रही है। अगर दोस्तों आप एक साइड से ईयरफोन लगाते तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन जैसे दोनों साइड से डालेंगे तो आपको लगेगा कि बीच के अंदर साउंड आ रहा है। दूसरी दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो सकती है कि अगर आप जो 3D साउंड वगैरह सुनते हैं तो वहाँ पर दोस्तों जो 3D साउंड आता है कि इधर से इधर जा रहा है, इधर से इधर जा रहा है, वो यहाँ पर बिल्कुल खत्म हो जाएगा। एंड तीसरी बात दोस्तों जो पबजी की मैंने बात की थी कि आपको पबजी के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है, तो पबजी के अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप ईयरफोन लगा के पबजी खेलते हैं तो वहां पर दोस्तों आपने देखा होगा कि आप फुट स्टेप के लिए ही ईयरफोन लगाते हैं। ज़्यादातर लोग फुट स्टेप के लिए ईयरफोन लगाते हैं कि बंदा किधर से आ रहा है। तो अगर आप दोस्तों जो मोनो ऑडियो है उसको ऑन करते हैं, एनेबल कर देते हैं, तो जो ये फुट स्टेप है वो आपको मतलब जो साउंड है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा कि राइट से आ रहा है फिर लेफ्ट से आ रहा है, वो आपको अंदाजा नहीं लगा सकेंगे। तो ये मोनो ऑडियो के कारण होता है। तो अब दोस्तों आपको मोनो ऑडियो भी एनेबल करना है, ये फुट स्टेप वगैरह का प्रॉब्लम भी नहीं आना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, तो काफी सारे फोन के अंदर मतलब आपको कुछ इस टाइप का सेटिंग देखने मिल जाएगा जिसके अंदर आपको मोनो ऑडियो के नीचे कुछ इस तरह से स्लाइडर देखने मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, जो स्लाइडर होता है उसके बीच में एक डॉट है, वो डॉट को आप दोस्तों कुछ इस तरह से सेटिंग कीजिए। लेफ्ट साइड से अगर आप ज़्यादा ले जाएंगे तो लेफ्ट साइड में ज़्यादा आवाज़ आएगी, राइट साइड पे ले जाएंगे तो राइट साइड पे ज़्यादा आवाज़ आएगी। तो ये दोस्तों आप उसको कुछ इस तरह से सेटिंग कीजिए कि आपके दोनों तरफ आवाज़ आए। ये सेटिंग करने से पहले दोस्तों आप मोनो ऑडियो को ऑफ कर लीजिएगा। फिर दोस्तों आप 3D साउंड सुनिए या फिर पबजी के अंदर देखिए कि आपके फुट स्टेप जो वो क्लियर आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं। दूसरा दोस्तों अगर आप ये सेटिंग नहीं है आपके फ़ोन के अंदर तो आप क्या कर सकते हैं कि जब भी अगर आप पबजी खेलते हैं तो जो मोनो ऑडियो का सेटिंग है उसको ऑफ कर दीजिएगा। अगर 3D साउंड सुनते हैं तब दोस्तों ये साउंड को तो जो सेटिंग है उसको आप ऑफ कर सकते हैं। फिर दोस्तों जो आपकी पबजी है जो आपका 3D साउंड है उसका आप मजा उठा सकते हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम हो सकती है आपको अगर आप जो मोनो ऑडियो है उसको ऑन करते हैं तो उम्मीद है दोस्तों आपका जो ईयरफोन है वो लो साउंड करना बंद हो गया होगा, मतलब आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी होगी। तो यहाँ तक वीडियो देख रहे थे प्लीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर दोस्तों आपका जो ईयरफोन है एक साइड से पूरा चलना बंद कर देता है ना, वाइड ईयरफोन है, तो आप ये वीडियो जाके जरूर से देखिएगा। एंड अगर आपके हेडफोन के अंदर एक साइड से बिल्कुल आवाज नहीं आ रही तो आप ये वीडियो जाके जरूर से चेक कर सकते हैं। तो वीडियो लाइक कीजिए एंड ऐसे इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को जरूर से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।